हेलो फ्रेंड्स, किरण टेक एंड टेस्ट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मेरे वीडियो के नीचे दिए रेड बटन सब्सक्राइब को दबाएं, साथ ही बेल आइकन को भी। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, इसलिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करते हुए ना डरें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। आइए फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कुछ माइक्रोवेव टिप्स के बारे में। कुछ ऐसे टिप्स जो आपको फूड रीहीट, खाना गर्म करने के लिए मैं आज बताऊंगी। मेरे पास बहुत से कमेंट्स ऐसे आते हैं जो कि मुझसे ये सवाल पूछते हैं, और माइक्रोवेव के बारे में और भी बहुत सी क्वेरीज रहती हैं जो मैं बात करूंगी। आइए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे टिप्स जो आप रीहीट के लिए यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, पहली बात तो मैं ये चाहूँगी कि आप कभी भी माइक्रोवेव को सिर्फ रीहीटिंग के लिए यूज़ ना करें। मैंने अपने चैनल पर तकरीबन 90 मेरी रेसिपीज़ होने जा रही हैं, वो सब डाल दी हैं। आप उसको देखिए और अपने माइक्रोवेव का सही इस्तेमाल कीजिए खाना बनाने में। सबसे पहले एक टिप मैं आपको देने जा रही हूँ। माइक्रोवेव में आप समोसा, कचौरी, ब्रेड पकोड़े या किसी भी तरह की ऐसी चीज़ जिसको क्रिस्पी रखना चाहते हैं, इसके लिए आप इसमें कॉम्बी मोड का यूज़ करें, माइक्रो प्लस ग्रिल का। खाली माइक्रो पर ना करें। अगर आपको दाल या सब्जी, जो ग्रेवी वाली सब्जी है, उसको गर्म करना है, तो आप इसे माइक्रो मोड पर 2 मिनट्स के लिए रीहीट करें। और अगर आप चावल गर्म करना चाहते हैं, पुलाव गर्म करना चाहते हैं, खिचड़ी गर्म करना चाहते हैं, रीहीट करना चाहते हैं, तो इसको आप कवर करके किसी भी लिड से माइक्रोवेव से एक बाउल में गर्म करें। जब आप ड्राई वेजिटेबल्स, कोई भी सब्जी आपने सूखी है, उसको गर्म करना चाहते हैं, तो उसके ऊपर भी हल्का सा ऑयल डालें या फिर उस पर भी थोड़ा सा पानी डालकर आप उसको रीहीट करें। बिल्कुल खुश्क नहीं होगी, बहुत ही अच्छी रहेगी। अगर आप पराठा, चपाती या फिर आलू का पराठा, मूली का पराठा, किसी भी तरह के पराठे जो स्टफ्ड हैं, उनको गर्म करना चाहते हैं, तो आप माइक्रो मोड का यूज़ करें। लेकिन चपाती, पराठा जो भी आप गर्म कर रहे हैं, उसको किसी माइक्रोवेव सेफ प्लेट पर कवर करके या फिर किसी बाउल में कवर करके रखें। इससे वो सॉगी नहीं होगा, बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे और बहुत अच्छे से गर्म हो जाएंगे। अगर आप ऑनियन का, जो प्याज का तड़का हम तैयार करते हैं, ब्राउन प्याज तैयार चाहते हैं करना चाहते हैं, तो आप माइक्रो मोड को यूज़ करें। 8 से 9 मिनट के लिए आपको टाइम इसमें लगेगा प्याज को ब्राउन करने में। अगर आप दूध माइक्रोवेव में बॉईल करना चाहते हैं, तो आप किसी बाउल में या मग में जब रख रहे हैं, तो इसको कवर करके ना रखें। 2 मिनट में आप दूध को बॉईल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर मैंने माइक्रोवेव रेसिपीज की प्लेलिस्ट बना दी है, आप उसे क्लिक कीजिए और जो भी आप रेसिपी देखना चाहते हैं माइक्रोवेव की, वो उसमें देख सकते हैं। और मेरी माइक्रोवेव की सभी रेसिपीज में कुछ ना कुछ टिप्स दिए रहते हैं जो कि बहुत यूजफुल होते हैं माइक्रोवेव को यूज़ करते हुए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, समझें कि कैसे माइक्रोवेव को यूज़ करना है, और उसके बाद आप अपनी कोई भी रेसिपी को बनाएं, ट्राई कीजिए, तो उसमें कभी भी आपको कोई कमी महसूस नहीं होगी। कई बार क्या होता है कि आप पूरी तरह से वीडियो को देखते नहीं हैं और उसके बाद मुझे फिर से अगला उसमें कमेंट कर देते हैं कि हमें आलू बॉईल करके दिखाइए या कुछ और चीज़, जबकि वो वीडियो ऑलरेडी मेरे सारे माइक्रोवेव के ऊपर रेसिपीज़ में पड़े हुए हैं। तो आप माइक्रोवेव रेसिपी की प्लेलिस्ट को चेक करें और सारे वीडियोस उसमें से देखें, जो भी आपको पसंद हो वो रेसिपी आप ट्राई कीजिए। और टिप्स के साथ मैंने उसमें बताया होता है, तो आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ में आ जाए कि माइक्रोवेव को कैसे प्रॉपरली यूज़ करना है। मैं अपने सभी फ्रेंड्स को बार बार हर माइक्रोवेव वीडियो में रिक्वेस्ट करती हूँ कि माइक्रोवेव को आप कंप्लीट फूड बनाने के लिए यूज़ कीजिए, ना कि सिर्फ रीहीटिंग के लिए। रीहीटिंग के टिप्स जो मैंने आपको आज दिए हैं, वो यूज़फुल हैं, तो आप उन टिप्स को फॉलो कीजिए रीहीटिंग करते हुए, तो आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, माइक्रोवेव को बेस्ट कंपेनियन बनाइए अपनी किचन में, और उसके जो फ़ायदे हैं उनको लीजिए, ना कि उसको एक शो पीस बनाकर ना रखें किचन में। हम कई बार ऐसा होता है कि अपने सोसाइटी में प्रेस्टीज की वजह से माइक्रोवेव ले लेते हैं, बट उसको यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ रखते हैं कि हमारे पास माइक्रोवेव है। मैंने सिर्फ इसी वजह से इसके ऊपर पूरी माइक्रोवेव की रेसिपीज़ में डालती जा रही हूँ कि आप सबको उसका फुल यूज़ जो है करने में किसी तरह का हेजिटेशन ना हो, कोई डर ना हो। कई बार ऐसा लगता है कि हम बहुत ज़्यादा देर माइक्रोवेव को यूज़ करेंगे तो कुछ भी उसमें माइक्रोवेव में ख़राब हो सकता है या कुछ हेल्थ के लिए ख़राब होता है। ऐसा कुछ नहीं होता है। माइक्रोवेव भी हमारे लिए एक बहुत ही अच्छा कुकिंग अप्लायंस है,
तो आप उसमें माइक्रोवेव में किसी भी तरह की कोई भी चीज़, रोटी, पराठा, चपाती, चावल, दाल, सब्जी, दूध, चाय, इस तरह की सभी चीज़ें आप A to Z जो आप गैस पर बनाते हैं वो आप सब कुछ माइक्रोवेव में बना सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।